आप देख रहे हैं वनांचल भूमि न्यूज। राजधानी रायपुर के स्टेशन मार्ग की आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं। जल भराव का क्षेत्र हो गया, लगातार हो रही बारिश से जल भराव का क्षेत्र हो गया है। ये पहली बार नहीं है, ये स्टेशन जाने का मुख्य मार्ग है। यहाँ से लाखों लोगों का जाना आना होता है, फोर व्हीलर टू व्हीलर सभी जाते हैं। ये देखिए दुर्ग पुजारी मार्ग और रामनगर मार्ग है। यहाँ से आपको दिखा रहे हैं, नाला इस साइड बना हुआ है, नाले में पानी फुल भी नहीं हुआ है। उसके बाद भी रोड की उस तरफ आप देखेंगे जल भराव का क्षेत्र बना हुआ है। एक साइड पानी भरा है, एक साइड नहीं भरा हुआ है। यहाँ से लाखों लोग जा रहे हैं। महापौर बदले गए, कलेक्टर बदले, मुख्यमंत्री बदले, लेकिन समस्या जस की तस है।